हमारे 1 HP का मोटर आया है, जिंदल गोल्ड नाम के मोटर है। इसका बार बार पंखा जाम हो रहा है। तो हमने पंखा खोले हैं तो इसमें देखा है प्रॉब्लम, इसका ये बूस्ट कट गया है। ये बूस्ट कट गया है इसका। इसमें नया वाला बूस्ट डालने वाले हैं, ये वाला। और बहुत ज़्यादा इसका ये रहा टप। ये नया वाला बूस्ट लगा के देखेंगे। ये नया वाला है।